हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैंने अमेज़ॉन से कुछ मंगाया है जिसकी अनबॉक्सिंग करेंगे अभी। ये है नोच क्लिप। इसको खोलते हैं। नोच क्लिप उनके लिए होती है जिनको खर्राटे बहुत ज़्यादा आते हैं। बस नाक में लगा के सो जाइए खर्राटेपन। ये रही कुछ ऐसी, अंदर कुछ पेपर है। ये है नोच क्लिप। ये देखिए, कुछ नाक में कुछ इस प्रकार से लगाना है इसको। अभी ये वर्क करता है कि नहीं करता है वो भी मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। और मैंने मंगाया है गुरुजी के लिए। ये रहे हमारे गुरुजी। इनको आते हैं कराटे, इनके लिए मंगाया है मैंने। अभी रात में लेंगे इसका रिव्यू। जब ये सो जाएंगे तब आएंगे इनके पास, मैं वीडियो बनाने के लिए आऊँगा। ये है, कुछ ऐसा दिखता है। ये देखिए, इसको अमेज़ॉन से मंगाया मैंने। अगर वर्क करता है तो आप भी मंगा सकते हो। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप भी मंगा सकते हो। गुरुजी एक बार लगा के दिखाओ ना। इसको कुछ ऐसे सेट करना है, नाक के अंदर लगा के सो जाना है। खर्राटे बंद। अभी ये वर्क करता है कि नहीं करता है ये भी लास्ट में पता लगेगा वीडियो के। तो चलिए, मिलते हैं रात में 3 बजे।